तो अभी हम इंस्टॉल करने वाले हैं हंटर 350 का ये एग्जॉस्ट जो है सिल्वर स्टैलियन परफॉर्मेंस का। इसका नाम है शॉर्टी। तो ये जो परफॉर्मेंस अपग्रेड है ये आता है 1.75 bhp बूस्ट के साथ और इसका जो टॉर्क सर्ज है वो है 3 Nm जो 100% स्टेनलेस स्टील के साथ बनाया जाता है। तो अभी हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉलेशन के बाद इसका जो साउंड है वो हम आपको सुनाएंगे कि साउंड कैसा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।